तो यहाँ पे देखो आप लोग जैसे स्नोफॉल हो रहे, सारी गाड़ियाँ रुक गए यहाँ पे ना, अपना चेन लगा रहे सेफ्टी के लिए। बहुत ही स्लीपी है रास्ता भी, क्योंकि बिना चेन के अभी ऊपर जा नहीं पा रहा। दोस्तों आप लोग हालत देख पा रहे हो, सारे गाड़ियां साइड में लगा के चेन लगा रहे हैं, बिना चेन ऊपर चढ़ ही नहीं पाएगा। तो आप लोगों को मैं यही बोलना चाहता हूँ, अगर आप लोग भी अगर ऐसी जगह पे प्लान करते हो घूमने के लिए तो बर्फ़ साथ देखो में पूरा चेन से जरूर लेके बर्फ़ में आना, नहीं ढका तो हुआ बहुत दिक्कत होंगे, बहुत